महोबा जिले के श्रीनगर थाना क्षेत्र के सीझरी गांव में मंगलवार रात करीब 7 घंटे हुई मूसलाधार बारिश के दौरान एक पक्का मकान भरभराकर ढह गया। हादसे में मलबे में दबकर 70 वर्षीय चतुर्भुज और उनकी 68 वर्षीय पत्नी मन्नी देवी की मौत हो गई, जबकि उनकी 5 वर्षीय नातिन घायल हो गई है। घटना के बाद गांव में चीख पुकार मच गई। सूचना मिलते ही पुलिस ग्रामीणों के साथ मौके पर पहुंची और राहत बचाव कार्य शुरू कराया। हादसे के समय दंपत्ति मकान के एक हिस्से में सो रहे थे, जबकि उनके बेटे बहू और नातिन दूसरे हिस्से में थे। मकान गिरने के दौरान परिवार के अन्य सदस्य बाल बच गए। हालांकि बच्ची को मामूली चोटें आई है। लगातार बारिश के कारण गांव में जलभराव और नाले उफनाने से राहत कार्य में काफी दिक्कत हुई। घटनास्थल तक पहुंचने के लिए बुलाई गई जेसीबी और एम्बुलेंस भी रास्ते में फंस गई। इसके बाद ग्रामीणों ने खुद मलबा हटाकर बचाव कार्य में पुलिस की मदद की।